तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं जख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियां भर भर के नमक लाई थी। तू किसी और ही दुनिया में मिली थी मुझसे, तू किसी और ही मौसम की महक लाई थी। डर रहा था कि कहीं ज़ख्म न भर जाए मेरे, और तू मुट्ठियां भर भर के नमक लाई थी। और ही तरह की आंखें थी तेरे चेहरे पर, तू किसी और सितारे से चमक लाई थी। तेरी आवाज़ ही सब कुछ थी मुझे मौन से जहाँ, क्या करूँ मैं कि तू बोली ही बहुत कम मुझसे। तेरी चुप से ही ये महसूस किया था मैंने, जीत जाएगा किसी रोज़ तेरा गम मुझसे। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक़ मुझे खाता था मगर तू चुप थी। शहर आवाज़ें लगाता था मगर तू चुप थी, ये ताल्लुक़ खाता था मगर तू चुप थी। वही अंजाम था जो इश्क का आगाज़ से है, तुझको पाया भी नहीं था कि तुझे खोना था। चली आती है यही रस्म कई सदियों से, यही होता है यही होगा यही होना था। पूछता रहता था तुझसे कि बता क्या दुख है, और मेरी आंख में आंसू भी नहीं होते थे। मैंने अंदाज़े लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू भी नहीं होते थे। जिसका डर था मैंने अंदाज़े लगाए कि सबब क्या होगा, पर मेरे तीर तराजू ही नहीं होते थे। जिसका डर था मुझे मालूम पड़ा लोगों से, फिर वो खुशबख्त पलट आया तेरी दुनिया में, जिसके जाने पे मुझे तूने जगह दी दिल में। मेरी किस्मत में ही जब खाली जगह लिखी थी, तुझसे शिकवा भी अगर करता तो कैसे करता। मैं वो सब्ज़ा था जिसे रोन दिया जाता है, मैं वो जंगल था जिसे काट दिया जाता है, मैं वो दर था जिसे दस्तक की कमी खाती है, मैं वो मंजिल था जहाँ टूटी सड़क जाती है। तुझसे शिकवा भी अगर करता तो कैसे करता। मैं वो सब्ज़ा था जिसे रोन दिया जाता है, मैं वो जंगल था जिसे काट दिया जाता है, मैं वो दर था जिसे दस्तक की कमी खाती है, मैं वो मंजिल था जहाँ टूटी सड़क जाती है, मैं वो घर था जिसे आबाद नहीं करता कोई, मैं तो वो था कि जिसे याद नहीं करता। मैं वो घर था जिसे आबाद नहीं करता कोई, मैं तो वो था कि जिसे याद नहीं करता कोई। खैर इस बात को तो छोड़ बता कैसी है, खैर इस बात को तू छोड़ बता कैसी है। तूने चाहा था जिसे वो तेरे नज़दीक तो है, खैर इस बात को तू छोड़ बता कैसी है। तूने चाहा था जिसे वो तेरे नज़दीक तो है, कौन से गम ने तुझे चाट लिया अंदर से, आजकल फिर से तू चुप रहती है सब ठीक तो है। बहुत शुक्रिया। हम मिलेंगे कहीं अजनबी शहर की ख्वाब होती हुई शाहराहों पे, और शाहराहों पे फैली हुई धूप में एक दिन हम कहीं साथ होंगे। वक्त की आंधियों से अटी सातों पर से मट्टी हटाते हुए, एक ही जैसे आंसू बहाते हुए। हम मिलेंगे घने जंगलों की हरी घास पर, और किसी शाखे नाजुक पे पड़ते हुए बोझ की दास्तानों में खो जाएंगे। हम सनोबर के पेड़ों के नौकीले पत्तों से सदियों से सोए हुए देवताओं की आंखें चबो जाएंगे। हम मिलेंगे कहीं बर्फ़ के बाजुओं में घिरे पर्वतों पर, बांझ कब्रों में लेटे हुए कोह पैमाओं की याद में नज़्म कहते हुए जो पहाड़ों की औलाद थे, और उन्हें वक्त आने पे माँ बाप ने अपनी आगोश में ले लिया। हम मिलेंगे कहीं शाह सुलेमान के उर्स में, हौज़ की सीढ़ियों पर वज़ू करने वालों के शफ़ाफ चेहरों के आगे, संगे मरमर से आरास्ता फर्श पर पैर रखते हुए, आह भरते हुए, और दरख्तों को मन्नत के धागों से आज़ाद करते हुए हम मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं नारमैंडी के साहिल पे आते हुए, अपने गुम गश्ता रस्तों की खाके सफ़र से अटी वर्दियों के निशान देखकर, मराकज से पलटे हुए एक जर्नैल की आखिरी बात पर मुस्कुराते हुए, एक जहां जंग की चोट खाते हुए हम मिलेंगे। हम मिलेंगे कहीं रूस की दाश्ताओं की झूठी कहानी पे आंखों में हैरत सजाए हुए, शाम लेबनान बैरूत की नरगसी चश्मूरों की आमद के नोहों पे हंसते हुए, खूनी कजियों से मफलूज अल्बानिया के पहाड़ी इलाकों में मेहमान बनकर मिलेंगे। हम मिलेंगे एक मुर्दा ज़माने की खुश रंग तहजीब में जज्ब होने के इम्कान में, एक पुरानी इमारत के पहलू में उजड़े हुए लान में,
और अपने असीरों की राह देखते 5 सदियों से वीरान जिंदान में। हम मिलेंगे तमन्नाओं की छतरियों के तले, ख्वाहिशों की हवाओं के बेबाक बोसों से छलनी बदन सौंपने के लिए रास्तों को। हम मिलेंगे ज़मीं से नमूदार होते हुए 8वें बर्रे आज़म में, उड़ते हुए कालीन पर। हम मिलेंगे किसी बार में अपनी बकाया बची उम्र की पायमाली के जाम हाथ में लेंगे, और एक ही घूंट में हम ये सयाल अंदर उतारेंगे, और होश आने तलक गीत गाएंगे बचपन के किस्से सुनाता हुआ गीत, जो आज भी हमको अजबर है। बेड़ी व बेड़ी तो ठिलदी तब पहिए, पते पार क्या है, पते पार क्या है। हम मिलेंगे किसी बार में अपनी बकाया बची उम्र की पायमाली के जाम हाथ में लेंगे, और एक ही घूंट में हम ये सयाल अंदर उतारेंगे, और होश आने तलक गीत गाएंगे बचपन के किस्से सुनाता हुआ गीत, जो आज भी हमको अजबर है। बेड़ी व बेड़ी तो ठिलदी तब पहिए, पते पार क्या है, पते पार क्या है। बेड़ी व बेड़ी तो खिलदी तब पहिए, पते पार क्या है, पते पार क्या है। हम मिलेंगे बाग में, गांव में, धूप में, छाँव में, रेत में, दश्त में, शहर में, मस्जिदों में, कलीसों में, मंदिर में, महराब में, चर्च में, मूसलाधार बारिश में, बाजार में, ख्वाब में, आग में, गहरे पानी में, गलियों में, जंगल में। हम मिलेंगे कहीं बाग में, गांव में, धूप में, छाँव में, रेत में, दश्त में, शहर में, मस्जिदों में, कलीसों में, मंदिर में, महराब में, चर्च में, मूसलाधार बारिश में, बाजार में, ख्वाब में, आग में, गहरे पानी में, गलियों में, जंगल में और आसमानों में, कौनो मकान से परे गैर आबाद सैयाराए आरजू में, सदियों से खाली पड़ी बेंच पर, जहां मौत भी हमसे दस्तो गरेबान होगी, तो बस 1-2 दिन की मेहमान होगी। सुबह रोशन थी और गर्मियों के थका देने वाले दिनों में सारी दुनिया से आज़ाद हम मछलियों की तरह मैली नहरों में गोते लगाते, अपने चेहरे पे कीचड़ लगाकर डराते थे एक दूसरे को। अपने चेहरे पे कीचड़ लगाकर डराते थे एक दूसरे को। किनारों पे बैठे हुए हमने जो अहद एक दूसरे से लिए थे, उसके धुंधले से नक्शे आज भी मेरे दिल पर कहीं नक्श हैं। खुदा रोज़ सूरज को तैयार करके हमारी तरफ भेजता था, और हम साया कुफ्र में एक दूजे के चेहरे की ताबिंदगी की दुआ मांगते थे। उसका चेहरा कभी मेरी आंखों से ओझल नहीं हो सका। उसका चेहरा अगर मेरी आंखों से हटता तो मैं कायनातों में फैले हुए उन मज़ाहिर की तफ़हीम नज़मों में करता कि जिस पर बज़िद हैं ये बीमार, जिनको खुद अपनी तमन्नाओं की आत्माओं ने इतना डराया कि इनको हवस के कफस में मोहब्बत की किरणों ने छूने की कोशिश भी की तो ये उससे परे हो गए। इनके बस में नहीं कि ये महसूस करते एक मोहब्बत भरे हाथ का लम्स, जिससे इनकार कर कर के इनके बदन खुरदरे हो गए। एक दिन जो खुदा और मोहब्बत की एक किस्त को अगले दिन पर नहीं टाल सकते, खुदा और मोहब्बत पर राय ज़नी करते थकते नहीं, और इस पर भी ये चाहते हैं कि मैं इनकी मर्ज़ी की नज़में कहूँ जिनमें इनकी तशफ़ी का सामान हो, आदमी पढ़ के हैरान हो। और इस पर भी ये चाहते हैं कि मैं इनकी मर्ज़ी की नज़में कहूँ जिनमें इनकी तशफ़ी का सामान हो, आदमी पढ़ के हैरान हो। जिसको ये इल्म कहते हैं उस इल्म की बात हो। फ़लसफ़ा, दीन, तारीख़, साइंस, समाज, अक़ीदा, ज़बानें, मुआशी मसावात, इंसान के रंग व आदात व अतवार, ईजाद, तकलीद, अमन, इंतशार, लैनन की अज़मत के किस्से, फितरी बलाओं से और देवताओं से जंग, सुलहनामा लिए तेज़ रफ्तार घोड़ों पे सहमे सिपाही, नज़रिया समावात में कांट ने क्या कहा, और उसके जुराबों के फीतों की डिबिया, कीमिया के ख़जानों का मुंह खोलने वाला बाबल कौन था जिसने पारे को पत्थर में ढाला, और हर्षल की आंखें जो बस आसमानों पे रहती, क्या वो इंग्लैंड का मौसम नहीं? समंदर की तस्खीर और अटलांटिक पे आबादियाँ, मछलियाँ कश्तियों जैसी क्यों हैं? और राफेल के हाथ पर मट्टी कैसे लगी? ये सवाल और ये सारी बातें मेरे किस काम की? पिछले 10 साल से उसकी आवाज़ तक मैं नहीं सुन सका। ये सवाल और ये सारी बातें मेरे किस काम की?
पिछले 10 साल से उसकी आवाज़ तक मैं नहीं सुन सका, और ये पूछते हैं कि हेगल के नज़दीक तारीख़ क्या है। एक आखिर पे एक नज़्म है, एक और नज़्म देखिए। तुम अकेली नहीं हो सहेली, तुम अकेली नहीं हो सहेली, जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुम अकेली नहीं हो सहेली, जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुमसे पहले भी ऐसा ही ख्वाब झूठी तसल्ली में जान दे चुका है, तुम्हें भी वो एक दिन कहेगा कि वो तुमसे पहले किसी को ज़बान दे चुका है। तुम अकेली नहीं हो सहेली, जिसे अपने वीरान घर को सजाना था और एक शायर के लफ्ज़ों को सच मानकर उसकी पूजा में दिन काटने थे। तुमसे पहले भी ऐसा ही ख्वाब झूठी तसल्ली में जान दे चुका है, तुम्हें भी वो एक दिन कहेगा कि वो तुमसे पहले किसी को ज़बान दे चुका है। वो तो शायर है और साफ ज़ाहिर है, शायर हवा की हथेली पे लिखी हुई वो पहेली है जिसने अबद और अज़ल के दरीचों को उलझा दिया है। वो तो शायर है, शायर तमन्ना के सहरा में रम करने वाला हिरन है, शोभदा साज सुबहों की पहली किरण है, अदब गाहे उल्फत का मेमार है और ख़ुद अपने ख्वाबों का गद्दार है। वो तो शायर है, शायर को बस फ़िक्र लौहो कलम है, उसे कोई दुख है किसी का न गम है। वो तो शायर है, शायर को क्या खौफ मरने से, शायर तो खुद शाह सवार अजल है। उसे किस तरह टाल सकता है कोई कि वो तो अटल है। मैं उसे जानती हूँ सहेली, वो समंदर की वो लहर है जो किनारों से वापस पलटते हुए मेरी खुरदरी एड़ियों पर लगी रेत भी और मुझे भी बहा ले गया। वो मेरे जंगलों के दरख्तों पे बैठी हुई शहद की मक्खियाँ भी उड़ा ले गया। वो समंदर की वो लहर है जो किनारे से वापस पलटते हुए मेरी खुरदरी एड़ियों पर लगी रेत भी और मुझे भी बहा ले गया। वो मेरे जंगलों के दरख्तों पे बैठी हुई शहद की मक्खियाँ भी उड़ा ले गया। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशी दी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशी दी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। खुदा की कसम खा के कहती हूँ, वो जो भी कहता रहे वो किसी का नहीं। उसने मेरे बदन को छुआ और मेरी हड्डियों से वो नज़में कशीदी जिन्हें पढ़ के मैं कांप उठती हूँ और सोचती हूँ कि ये मसला दिलबरी का नहीं। खुदा की कसम खा के कहती हूँ, वो जो भी कहता रहे वो किसी का नहीं। सहेली मेरी बात मानो, तुम उसे जानती ही नहीं, वो खुदाए सिपाहे सुखन है और तुम एक पत्थर पे नाखून से लिखी हुई उसी की ही एक नज़्म।